हेलो भाई, नमस्कार, जय हिंद। कैसे आप सभी। तो अभी मैं एक छोटा सा टाइपिंग टेस्ट यहाँ पे देने वाला हूँ और वीडियो के एंड में मैं आपको दिखाऊंगा कि कितनी स्पीड है, कितनी एक्यूरेसी है और कुछ और भी इंपॉर्टेंट बातें मैं आपसे करूंगा। तो वीडियो को एंड तक देखते रहना, ठीक है। वीडियो के लास्ट में फिर मैं आपसे मिलता हूँ और बातें करता हूँ। देखो, हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। ये हमारा टाइपिंग टेस्ट है भाई। अब मैं इसको स्टार्ट करने जा रहा हूँ, ठीक है। चलिए। तो टाइपिंग टेस्ट भाई खत्म हो चुका है, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे स्क्रीन पे कि कितना हमने एक्यूरेसी किया और एक्यूरेट किया और कितना हमारी स्पीड थी। आइए मैं आपको दिखाता हूँ स्क्रीन पे, देखिए ध्यान से। तो सबसे पहले भाई देखो, जो हमारी ग्रॉस स्पीड थी वो थी कितनी, यहाँ पर आपको दिख रहा है 53 वर्ड्स पर मिनट, ठीक है। और जो नेट स्पीड थी हमारी वो कितनी थी, 51 वर्ड्स पर मिनट। और जो एक्यूरेसी थी वो कितनी थी, 95% की एक्यूरेसी थी, जो कि बहुत ही अच्छी एक्यूरेसी और बहुत ही अच्छी स्पीड है। और आपको अच्छे से पता है कि जो आपके एसएससी के एग्जाम्स में जो स्पीड पूछी जाती है वो लगभग जो है 35 की स्पीड, 30-35 की स्पीड आपसे मांगते हैं, रिक्वायरमेंट इतनी होती है। और यहाँ आपको कितना देगा, 51। यानी कि अगर मैं इसको और भी स्लो करता तो ये जो 95% की एक्यूरेसी है ये 100% की एक्यूरेसी भी हो सकती थी, ठीक है। तो ओवरऑल बहुत सारी इंपॉर्टेंट ट्रिक्स होती हैं, बहुत सारे टिप्स होते हैं टाइपिंग को लेकर। तो अगर आप लोग ज्यादा से ज्यादा संख्या में कमेंट करके मुझे पूछोगे कि सर हमें टिप्स चाहिए, तो अगली वीडियो में बकायदा जो इंपॉर्टेंट टिप्स हैं कि कैसे आपको टाइपिंग करनी चाहिए, कहां पर आपके फिंगर्स रहने चाहिए, एक्यूरेसी कैसे आप मेंटेन करोगे, ये सारी चीजें मैं अगली वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर आऊंगा। तो ज्यादा से ज्यादा आप लोग कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए भाई।